अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज हम गोल्ड कामा की हेयर ट्रिमर मशीन को रिपेयर करने का तरीका बताएंगे। जो भी चैनल पे न्यू व्यूअर हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को लाइक शेयर करो, बेल बटन को ज़रूर दबा दो ताकि हर आने वाली न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। सबसे पहले मशीन को स्विच ऑन किया, मशीन की वर्किंग नहीं हो रही, वर्किंग नहीं कर रही। इसको चार्जिंग पे लगा के चेक करते हैं चार्जिंग सर्किट ओके है या नहीं। चार्जिंग ओके है, इसको ओपन करते हैं। सबसे पहले ट्रिमर साइड ओपन करेंगे। उसके बाद ये स्क्रू खोल के बैक साइड का प्लेट जो है, कवर प्लेट, उसको हटाएंगे और मशीन को जो है खोलने से पहले उसका स्विच का कवर खोलेंगे। स्विच की नाब, प्लास्टिक कवर, उसके बाद मशीन को पुल करेंगे। ये मोटर है, मोटर रोटेट कर रही है, इट मीन मोटर ठीक है। ये बैटरीज हैं, बैटरी चेक करते हैं बैटरी को, और ये इसकी चार्जिंग पॉइंट है। बैटरी खोलने से पहले इसका स्विच कवर जो है उसको ओपन करते हैं। इसका पीसीबी को ओपन करते हैं। उसके पहले एक इसका स्क्रू है, ओपन करेंगे। उसके बाद पीसीबी ओपन करके बैटरी रिमूव करेंगे। इसकी बैटरी है 1.2 वोल्ट की बैटरी डेड हो चुकी है इसकी। हाँ जी दोस्तों, अब हम नई बैटरी है वो सेम बैटरी 1.2 वोल्ट की, इसकी फिटिंग करते हैं। जी बैटरी को लगाते हुए सबसे मेन चीज़ होती है बैटरी की टर्मिनल की पोलरिटी, इसकी कनेक्शन प्लस माइनस वही होता है। लगाने से पहले कंफर्म कर लें कि पॉजिटिव साइड और नेगेटिव साइड सही जगह पे लगाएं। रॉन्ग साइड लगा दें कि उल्टी लगा देंगे तो सर्किट ऑपरेट नहीं होगा या कोई चीज़ डैमेज हो सकती है। मोटर जो है आपकी उल्टी कनेक्शन की वजह से जल भी सकती है और बैटरी भी ख़राब हो सकती है।
और इस स्विचिंग की जो कवर फिटिंग है उसको उसके अपनी जगह पे प्रेस करके बताते हैं। इसके दोनों साइड पे लॉक हैं, सेंटर में भी लॉक हैं और दोनों साइडों पे भी लॉक है। इसको प्रेस करेंगे और ये अपनी जगह पे बैठ जाएगा। स्विच को ऑन किया, मोटर रोटेट की, इसका कवर लगाएंगे। कवर उल्टी दिशा पे नहीं लगेगा, कवर हमेशा सीधा ही लगाएगा। उल्टा लगाएंगे तो नहीं लगेगा। तो नीचे कवर प्लेट लगा के उसका स्क्रू लगाते हैं। ये वीवर बैटरी नहीं लगाने के बाद कम से कम 4 आवर 5 आवर इसको चार्जिंग ज़रूर करना चाहिए। अभी इसका हम स्विच का जो है नाब लगाते हैं। नाब लगाने से पहले इसका सेंटर जो पॉइंट है उसको एहतियात के साथ उसको सामने रखते हुए उसको पुश करेंगे। तो साइडों पे भी अच्छी तरह बिठाना। मोटर चल रही है, स्पीड स्लो है। अभी इसको फ्रंट जो है अप साइड का ट्रिमर लगा के चार्जिंग पर लगाते हैं। ये चार्जिंग लाइट ऑन हो गई है। अब इसको 2 घंटे के लिए चार्जिंग लगाते हैं, उसके बाद चेक करते हैं। ज़बरदस्त वर्किंग कर रही है 100%। दोस्तों जो भी चैनल पे न्यू है चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक शेयर करो। मिलते हैं नेक्स्ट इस तरह की अच्छी सी वीडियो के साथ। अस्सलाम वालेकुम।